अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बजीज़ शो में मियां ज़ीशान आपको वेलकम करता है। दोस्तों, आज जैसे कि आपको पता है कि वीकेंड है, सैटरडे है आज। तो मैं अपने पेरेंट्स के पास उनको दाना पानी डालने के लिए आया, तो मैंने सोचा चलो अपने फ्रेंड्स के साथ अपने जो पेरेंट्स हैं उनकी प्रोग्रेस जो है वो शेयर करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा ये जो पेड़ है पाइड का, इसने 25 को पहला एग ले किया था। तो मेरे ख़्याल से आज 21 हो चुकी है या 22 है। तो दोस्तों, मैंने सोचा कि चलो अभी तक कोई भी बच्चा जो है वो नहीं निकला, तो क्यों ना अंडों को कैंडलिंग करके चेक कर लिया जाए। तो जब मैंने अंडों को कैंडलिंग की, तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें 3 अंडे हैं। तो ये अनफर्टाइल अंडे हैं, इनफर्टाइल। मेरी जो मादी है इसने 7 अंडे दिए थे, तो उसमें से 4 अंडे जो थे वो इनफर्टाइल थे और 3 अंडे जो थे वो फर्टाइल थे। कल मैंने चेक किए तो मैंने जो इनफर्टाइल अंडे थे वो मैंने निकाल दिए। एक अंडा मुझसे टूट गया गिर के नीचे। तो बाकी जो 3 अंडे थे उनके ऊपर भी मुझे शक था, क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है और अंडों में से बच्चे नहीं निकले थे। और मुझे ऐसे लग रहा था जैसे गर्मी की वजह से जो बच्चे हैं वो एम्ब्रियो जो है, जो अंडे के अंदर एम्ब्रियो होता है, वो अंदर ही डेड हो चुका है। तो मैंने जब उनको कैंडलिंग किया तो उसके अंदर रेड रेड वाइन्स जो थी वो नज़र आ रही थी और अंडे काफ़ी डार्क थे। तो मैंने जो इनफर्टाइल अंडे थे वो तो मैंने बाहर निकाल दिए, लेकिन जो रेड रेड अंडे थे वो मैंने अंदर ही रहने दिए। मैंने कहा अगर कल तक ये नहीं निकलते तो फिर मैं इनको भी फेंक दूँगा, क्योंकि गर्मी का सीज़न है। जून में इसने अंडे दिए, काफ़ी हबस रहा और काफ़ी गर्मी रही। तो मेरे ज़हन में यही था कि ये अंडे ख़राब हो चुके हैं। लेकिन माशाल्लाह आज जब मैं ऊपर आया तो मैंने जब देखा तो एक बच्चा जो था वो अंडे में से निकल चुका था। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं, अभी जो फ़ीमेल है वो अच्छी तरह बच्चे को जो है वो फीड करवा रही है, और बच्चे को वो मसलन के बच्चे के ऊपर वो बैठी हुई है और बच्चे को वो देखने नहीं दे रही। तो जैसे ही ये फ़ीमेल अपने बच्चों से ज़रा दूर हटेगी तो मैं इंशाल्लाह जब भी मुझे मौका मिला मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, मेरा ये असूल है कि अगर मटकी के अंदर इनफर्टाइल अंडे भी हों तो मैं उनको बाहर नहीं निकालता, क्योंकि उनका एक फ़ायदा ये होता है कि जब बच्चे निकलते हैं तो मादी उन बच्चों को अपने नीचे लेकर दबा कर बैठ जाती है, जिसकी वजह से उनकी टांगें जो हैं वो मुड़ जाती हैं, जिनको स्प्लिट लेग कहते हैं। तो अगर इनफर्टाइल अंडे हों उसके अंदर, या फर्टाइल भी अंडे हों या इनफर्टाइल अंडे हों, तो जो बच्चे होते हैं वो मादी के बिल्कुल नीचे नहीं आते, उनको थोड़ा सा रूम मिल जाता है। तो आप भी कोशिश किया करें कि जो इनफर्टाइल अंडे हैं वो आप मटकी में से ना निकालें। हाँ, अगर आपके पास 3 अंडे फर्टाइल हैं और 5 अंडे इनफर्टाइल हैं तो आप उस 5 अंडों में से कम 2 अंडे बाहर निकाल लें। उसका ये फ़ायदा होगा आपको कि जो फर्टाइल अंडे हैं उनको अच्छी तरह हीट मिल सकेगी, लेकिन सारे अंडे बाहर मत निकालें। तो दूसरे केज की तरफ चलते हैं। ये जो दूसरा केज है इसमें भी मैंने फ़ीमेल छोड़ दी है और ये पाइड का मेल है। तो इंशाल्लाह जैसे सीज़न शुरू होगा, इनका जोड़ा लगा हुआ है, तो जैसे सीज़न शुरू होगा ये भी ब्रीड करेंगे। अभी इसके अंदर भी एक जोड़ा है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं राइट साइड पे। तो इसकी भी मैं मटकी लगाऊंगा जल्दी और इंशाल्लाह ये भी अगस्त में ब्रीड कर देंगे। तो दोस्तों, ये जो प्रोग्रेस है आपके साथ शेयर करने का मकसद ही ये था कि गर्मियों के अंदर अंडे जो हैं वो ख़राब भी होते हैं, और मुझे यही अंदेशा था कि 21-22 दिन हो चुके हैं अभी तक कोई बच्चा अंडे से बाहर नहीं आया। तो इसका मतलब यही है कि अंडे जो हैं वो ख़राब हो चुके हैं। और कल जब मैंने अंडे बाहर निकाले सारे एक एक करके चेक किए, उसमें से 4 अंडे इनफर्टाइल थे, एक अंडा मुझसे गिर गया नीचे, और बाकी जो 3 अंडे थे वो फर्टाइल थे। लेकिन उन पर भी मुझे शक था कि ये फर्टाइल तो हैं, लेकिन अभी इनमें से तो कोई बच्चा नहीं निकला। तो इसका मतलब यही है कि ये फर्टाइल थे लेकिन ये डेड हो चुके हैं। लेकिन मैंने उनको मटकी के अंदर छोड़ दिया और मैंने ये फ़ैसला किया कि मैं कल या परसों, यानी कि सैटरडे या संडे को, मैं अगर इनमें से कोई बच्चा ना निकला तो मैं इनको भी निकाल दूँगा। अभी फ़िलहाल एक बच्चा उसमें से निकला है,
तो उम्मीद है कि बाकी भी 2 निकल जाएंगे। तो जैसे बाकी के भी वो 2 निकलेंगे तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ अपने जो पेयर्स हैं इनकी जो प्रोग्रेस है वो शेयर करूँगा। और मेरा जो सेटअप है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और एक बात यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि मैं कोई बजीज़ का ट्रेडर नहीं हूँ, इसलिए मेरे पास ज़्यादा पेयर्स नहीं है, ठीक है ना। मैंने शौकिया इनको रखा हुआ है, मेरी हॉबी है। तो इसी के साथ अपनी वीडियो का हम अख्ताम करते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी सजेस्ट कीजिएगा, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।